रिंकी तो अपने पति के ख्यालों में ऐसी खोई है जैसे वो अभी बारात लेकर आ रहा हो। चलो इसी मौके का फायदा उठाती हूँ और चुपचाप कटोरी अदला बदली कर देती हूँ। चल अब बस कर रिंकी, देखो मैं अपनी कटोरी ओपन कर रही हूँ। अरे बाप रे बाप, इतने सारे आँख वाले कैंडी, लगता है आज तो मेरी किस्मत ही फुल टनाटन है। चलो फटाफट खा भी लेती हूँ इससे पहले कि कोई बदल दे। अरे तेरी मैया की सैया मारू, मेरी बारी है। मैं भी अपनी कटोरी खोलती हूँ, लेकिन उससे पहले तुम्हें दूध पसंद है या शराब? अगर दूध पसंद है तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ठोक दो। शराब पसंद है तो अरे भैया फिर भी लाइक सब्सक्राइब ठोक दो और कमेंट में जोर से लिखो जय माता दी। अरे रिंकी, तेरी कटोरी से तो सीधा आँख वाला बड़ा सा कैंडी